हेलो गाइस, जय महाराज। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ क्रोसिन ड्रॉप का। क्रोसिन ड्रॉप एक एंटीपायरेटिक और एनाल्जेसिक मतलब दर्द और बुखार की ड्रॉप है। ये 1 साल से नीचे के बच्चों में यूज़ की जाती है। इसमें ड्रग आपको पैरासीटामोल 100 mg मिलेगा। और इसकी प्राइस की बात करें तो ये आपको 30 रुपये में 15 ml की ड्रॉप मार्केट में अवेलेबल हो जाएगी। इसका डोज की बात कर लेते हैं। इसका डोज एक महीने से 3 महीने तक 0.25 ml, फिर 3 महीने से 5 महीने तक 0.5 ml और 5 से 7 तक 0.75, उसके बाद 1 ml सुबह शाम या दिन में 3 बार भी डॉक्टर की सलाह से दी जाती है। धन्यवाद।